सीढ़ी वायरिंग में, गोदाम वायरिंग में पॉइंटेड दो दो तीन तीन जगह पॉइंटेड होता है उसमें, ताकि हम आगे बढ़ते जाएं। जैसे कि 10 फीट का 10 फीट का रूम है, 10 तो रूम है, 5 ही रूम में 50 फीट की लंबाई है, 10 बाई 10 का रूम है तो 5 रूम होगा। ठीक, हर 10 फीट पे एक एक बल्ब लगा हुआ है। हम चाहते हैं गोदाम में पहले प्रवेश करें, पहला बल्ब जलाएं, ठीक है, दूसरे रूम में जाएं, दूसरा बल्ब जलाएं तो पहले वाला ऑफ हो जाए, दूसरा वाला जल जाए, तीसरे रूम में गए तो दूसरा वाला ऑफ हो जाए और तीसरा वाला जल जाए। ऐसे करते करते 5वें रूम तक पहुंच जाते हैं। पीछे की सप्लाई कटती जाती है, ठीक ना, और आगे का जलता जाता है। वो होता है गोदाम वायरिंग। सीढ़ी वायरिंग में सेम प्रोसेस होता है। जैसे कि सीढ़ी का फर्स्ट विषय ये ग्राउंड फ्लोर है, ठीक है ना, तो जो ये ग्राउंड फ्लोर है यहाँ पे जैसे हम चढ़ेंगे तो हमको बल्ब की आवश्यकता होगी ना, तो बल्ब जलाएंगे सीढ़ी पे चढ़ने के लिए तो जलेगा तो बल्ब, लेकिन जैसे हम ऊपर पहुंचेंगे जहां तक प्रकाश होगा ऊपर पहुंचेंगे, अब ऊपर का बल्ब सेकंड फ्लोर के लिए जलाएंगे, ऊपर का बल्ब जब जलाएंगे तो नीचे वाला अपने आप स्विच क्या हो जाएगा, ऑफ कर देगा बल्ब को। वो होता है टू वे स्विच का कार्य, ठीक है। अब देखिए सर कनेक्शन, देखिए कोई सा भी कैसा भी वायर लीजिए, सिंपल तरीका, ये टू वे स्विच है, एक नीचे और एक ऊपर। ये हमारे नॉर्मली बस एक दर्शा दिए आपको, ये रूफ है, छत है और ये ग्राउंड फ्लोर है। इमेजिंग भी करेंगे समझ में आएगा अच्छे से, नहीं इमेजिंग करेंगे बाउंस मार जाएगा, ठीक ना। ऐसा नहीं कि छत ही होना चाहिए, घर ही होना चाहिए, उतना कोशिश नहीं करना। देखिए ये हमारा रूफ है, ये सीढ़ियाँ हैं और ये ग्राउंड फ्लोर है। ये वाला सिर्फ हमारा नीचे है और ये वाला ऊपर है। अब देखिए आपकी मर्जी, देखिए सिंपल तरीका, दो वायर लीजिए सीढ़ी वायरिंग में, कनेक्ट कर दीजिए, क्या हो गया, दो वायर लीजिए, ये टू वे स्विच है, 3 पॉइंट दिख रहा है ना टू वे स्विच में, एक बल्ब है हमारा, ये ग्राउंड फ्लोर, ये रूफ हो गया, छत पर एरिया। अब देखिए एक वायर देखिए ऊपर ऊपर पॉइंट ऊपर पर मिला दिए, ठीक ना, एक और वायर लीजिए नीचे से लेके डायरेक्ट नीचे वाले पॉइंट से मिला दिए, हो गया ना। जितनी चीजें समझ में आ गई सबको। अब देखिए हम फेस का वायर लेंगे और फेस का वायर लेके पॉइंट कहाँ कर दिए, फिर यहाँ मिला दिए, ठीक है। अब देखिए अब बल्ब को भी फेस न्यूट्रल चाहिए ना, अब देखिए यहाँ से निकालिए फेस को, ऐसे ले जाइए और ऐसे ला करके न्यूट्रल बाहर, और यहाँ पे क्या कर दिए, फेस दे दिए, फेस दे दिए। ये तो हमको पता चल गया कि फेस पहुंच गया। इन दोनों में ही कॉम्बिनेशन करना है कि क्या चीज है, फेस है कि न्यूट्रल है, ठीक ना। सिंपली तो वायर डालिए, ये जैसे ऊपर जाएंगे तो ऊपर वाला काम करेगा, नीचे जाएंगे तो नीचे वाला काम करेगा। वायर का मतलब कार्य करना हो गया। इसमें स्विच के मेन कार्य इसका स्विच क्या है। अब देखिए यहाँ से फेस की सप्लाई निकाले, बल्ब को दे दिए, हमको पता है कि बल्ब बिना न्यूट्रल का नहीं चलेगा, न्यूट्रल डायरेक्ट। अब देखिए नीचे ग्राउंड फ्लोर से जब हम ऑन करेंगे, ठीक ना, ये सप्लाई नीचे आएगा, यहाँ से कनेक्ट पत्ती नीचे होगी ना, और तुरंत सप्लाई ऊपर देगी और वहां से बाद फेस यहाँ तक आएगा, न्यूट्रल डायरेक्ट पाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, ये बल्ब जलेगा। जैसे हम ऊपर जाएंगे, हम चाहेंगे सेकंड फ्लोर की सप्लाई को ऑन करें, तो जैसे ही ऑन करेंगे तो ये वाली पत्ती छोड़ के इसमें से कनेक्शन काट देगा और ये वाला बल्ब ऑफ होके सेकंड वाला फ्लोर जलने लगेगा। ये कार्य ही वही है कि पहले का ऑफ करना, दूसरे को ऑन करना, बस आपको कनेक्शन सही शुद्ध से आना चाहिए। अब देखिए ये वाला हमारा हो गया सीढ़ी वायरिंग, गोदाम वायरिंग भी इसको बोल सकते हैं, यही सेम चीज होगा। अब देखिए इसमें हम ये चाहते हैं कि नीचे वाला बल्ब हम यहीं से, ठीक ना, नीचे वाला बल्ब हम यहाँ भी कट आउट लगा सकते हैं। अगर चाहें कि इसमें भी सप्लाई ना जाए डायरेक्ट तो दूसरा एक छोटा सा स्विच भी लगा सकते हैं। यहाँ पे क्या होगा, वन वे स्विच लगा दीजिए आप, ऐसे करके वन वे स्विच लगा दिए, नीचे वाले पॉइंट पे देंगे और ऊपर वाला से पास आउट कर देंगे, कहाँ पे, यहाँ पे। अब यहाँ पे जब तक सप्लाई ऑन नहीं करेगा तब तक यहाँ पे नहीं कार्य करेगा, ठीक है। अब देखिए सेम चीजें, यही चीजें देखिए यहाँ पे कनेक्शन क्रॉस वायरिंग। अब देखिए क्रॉस वायरिंग करें, क्रॉस वायरिंग, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करिए, सिंपल ऐसे ले जाइए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली ऐसे ले जाइए, ठीक। ये हो गया हमारा फेस, ठीक, और ये हो गया हमारा न्यूट्रल। अब देखिए एक वायर यहाँ से निकालिए आप, एक वायर यहाँ से निकालिए, ठीक, और एक वायर यहाँ से निकालिए, हो गया। बीच बीच वाले से निकालिए, कहाँ देना है, बल्ब में देना है, ठीक। और क्रॉस वायरिंग किए हैं, एक में आप न्यूट्रल जोड़ दीजिए, एक में फेस जोड़ दीजिए, एक तरफ से फेस और एक तरफ से न्यूट्रल, अब बीच वाला पॉइंट से हमारा बल्ब। कार्य वही करेगा जैसे ये करेगा। समझ में आ रहा है ना, समझ में आ रहा है सबको।
आपको पता नहीं चलेगा कि आगे कौन गया है, सिर्फ उसमें जो भी ऑनर होगा वही जाएगा। ठीक है, उसके बाद सीढ़ी का भी यही कार्य होता है कि जैसे हम फर्स्ट फ्लोर गए तो प्रकाश हमको चाहिए, सेकंड पे गए तो सेकंड पे प्रकाश चाहिए, तो लेकिन नीचे वाला बल्ब जलेगा, क्या मतलब होगा, इसीलिए 2 वे स्विच का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब देखिए